अरे कौन है भाई? क्या सुबह सुबह तंग करने आ जाते हैं? टुनटुनी ने जैसे ही दरवाजा खोला तो उसे अपने सामने अपना भाई खड़ा मिला। अरे भैया, तुम कैसे आ गए अचानक? आओ आओ, अंदर आओ। बताओ, मामा पापा कैसे हैं, तुम्हारे बच्चे? अरे अरे सांस तो लेने दो। बड़ा लंबा सफर करके पूरी रात उड़ता उड़ता पहुंच गया हूँ तुम्हारे पास। आपके आने की बहुत खुशी हुई भैया। बैठो बैठो, मैं आपके लिए पानी और खाने का इंतजाम करती हूँ। टुनटुनी बेहद खुश हुई थी अपने भाई को देखकर और उसके लिए जल्दी से पानी लाई और उसको खाने पीने के लिए प्यारी सी प्लेट सजा कर दी। टुनटुनी का भाई बहुत दिनों के बाद आया था उसको मिलने के लिए। टुनटुनी बेहद खुश थी। जैसे ही छोटे दोनों बच्चों ने भी देखा कि उनके मामा जी आए हैं तो वो भी बहुत ही खुशी से आए और अपने मामा को मिले आकर। मैं तुम दोनों को लेने आया हूँ। अगले हफ्ते मेरे बच्चे की बर्थडे है। तुम सब आना और अपने जंगल के बहुत से परिंदों को भी ले आना। हम लोग खूब मस्ती करेंगे। तुम लोग सुबह सुबह आना और शाम को बर्थडे खाकर वापिस आ जाना। भैया, मैं बहुत खुश हूँ, हम जरूर आएंगे। छोटे बच्चे भी ये सुनकर बहुत ही खुश हो गए थे। टुनटुनी के भाई ने खाना वाना खाया और कुछ देर के लिए सो गया। थोड़ी देर के बाद वो वापस चला गया, बहुत सारे कार्ड छोड़कर। पता नहीं क्या बात है, आज तो खाना ही नहीं मिल रहा। मीना मौसी और कौवा और छोटी चिड़िया तीनों बेचारे सारा दिन से खाना तलाश कर रहे थे। जब शाम तक इनको कहीं से भी खाना ना मिला तो वो सारे चले गए टुनटुनी के घर। अरे आओ आओ तुम सारे, मुझे तुम लोगों को देखकर बहुत खुशी हो रही है। क्या बताएं तुम्हें, आज हमें सारा दिन कुछ भी खाने को नहीं मिला। बहुत भूख लगी है, कुछ खिला दो। टुनटुनी ने उन तीनों को अच्छी तरह खिलाया पिलाया और आपस में गपशप करने लगे। अरे ये कार्ड कौन से पड़े हुए हैं? अरे मैं तो भूल ही गई, आज मेरे भैया आए थे। उनके बच्चे की सालगिरह है और उसमें आप सबको भी बुलाया है। ये तो बहुत ही अच्छा हुआ, बहुत मजा आएगा। चलेंगे, जरूर चलेंगे। कब है बर्थडे? अगले हफ्ते है। हम सुबह सुबह जाएंगे और बर्थडे खाकर शाम को वापस आ जाएंगे। अरे नहीं, मैं तो बूढ़ी हो गई हूँ। मैं तो जब उड़ के इतना सफर करके जाऊंगी तो वहाँ 3-4 दिन तो रुकूंगी ना। लेकिन उन्होंने तो हमें एक दिन के लिए ही बुलाया है। हाँ, उन्होंने तो हमें एक दिन के लिए ही बुलाया है, लेकिन मेरा भी दिल चाह रहा है कि मैं भी वहाँ कुछ दिन रुकूं। अब हमें क्या करना चाहिए? हमें अपने रहने का कोई ना कोई इंतजाम करना चाहिए। ये सारे मीटिंग कर रहे थे कि हम इतनी दूर जाएं तो कुछ दिन तो रहकर आएं। अगले दिन सुबह वो सारे जंगल में सैर करने जा रहे थे, अपना दाना चुनने के लिए जा रहे थे तो उनकी नजर एक मोर पर पड़ी। मोर के पास एक बड़ा सा टेंट लगा हुआ था। ये सारे परिंदे नीचे उतरे और मोर से पूछने लगे कि ये क्या चीज है। तुम लोगों को नहीं पता, इसको टेंट कहते हैं।
ये मैंने साथ वाले जंगल से मंगवाया है। दरअसल जहाँ भी घर बनाना हो इसको लगा लो, और जब जी भर जाए इसको लपेट लो और अगली जगह पे जाकर फिर से खोल के घर सेट कर लो। ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है। हम भी टुनटुनी के भाई के बच्चे की सालगिरह पर इसे ले जा सकते हैं। सारे परिंदे इसी में रह जाएंगे। हाँ, ये तो बहुत ही अच्छी तरकीब है। हमें भी मंगवा दो मोर भैया। ये कितने का आया है? तो वो सारे परिंदे कुछ पैसे जोड़कर, कुछ पैसे आपस में मिलाकर मोर को देते हैं। कुछ दिनों में मोर उनको भी एक बड़ा सा टेंट मंगवा देता है। टुनटुनी अपने घर में जाने की तैयारी कर रही थी और अपने बच्चों का सामान भी पैक कर रही थी। बच्चे भी बेहद खुश थे। दोनों के घर जाएंगे, मजा मजा करेंगे। मुझे बहुत मजा आता है मामू के घर। मेरे खिलौने भी रख ले। तुम लोग फिक्र ना करो, सब रख लूंगी। इसी तरह मीना मौसी भी अपने घर में अपना बैग तैयार कर रही थी और अपने कपड़े और जरूरत की चीजें रख रही थी। कव्वे मियाँ के घर में भी एक तूफान मचा हुआ था। उसके दोनों बच्चे भी बहुत खुशी खुशी अपना बैग बना रहे थे। अगले दिन ये सारे मिलकर उड़ने लगे। सारा दिन उड़ते उड़ते शाम तक पहुंच गए अपने नानों के घर। टुनटुनी के भाई ने अपने घर के बाहर भी बहुत डेकोरेशन कर रखी थी। बहुत ही प्यारे तरीके से बैलून्स बनाकर सजा रखे थे। बर्थडे तो अगले दिन थी, लेकिन आज से ही तैयारियां शुरू हो गई थी। टुनटुनी अपने मामा पापा को मिलकर बेहद खुश हुई और उन्होंने इन सब परिंदों को खाना पीना दिया। अरे, तुम मुझे पहले बता देती कि तुम लोग एक दिन पहले आओगे तो मैं कुछ रहने का इंतजाम करती। मम्मी, आप फिक्र ना करें, हम अपने साथ टेंट लेकर आए हैं और वो अभी सेट कर लेंगे। उसी में ही सारे परिंदे रहेंगे। अच्छा, टेंट क्या होता है? चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। सारे परिंदों ने मिलकर उसी दरख्त के करीब एक बड़ा सा टेंट लगा लिया। अब वो सारे उस टेंट में सो गए और सुबह उठकर सारा दिन बहुत मस्तियाँ की, बहुत इंजॉय किया और बर्थडे खूब सेलिब्रेट की। इतना प्यारा बड़ा सा केक था और बहुत सी खाने पीने की चीजें थीं। सारे परिंदे और उनके बच्चे बहुत खुश हो रहे थे, मजे मजे से तमाशे कर रहे थे। तो बच्चों देखो ना, कैसे सारे परिंदों ने आपस में पैसे मिलाकर टेंट भी खरीदा और इंजॉय भी कर रहे हैं। मजा आया ना? मिलते हैं अगली कहानी के साथ। बाय बाय।